वेलकम टू गुप्ता जी पेट्स एंड एक्वेरियम वर्ल्ड। सो गाइस, जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए प्यारा प्यारा पप्पी और फिशेज लेकर आता हूं। मैं इस बार भी आपके लिए लेकर आया हूं काफ़ी हैवी क्वालिटी में, काफ़ी शो क्वालिटी में लैब का पपी। और ये देख सकते हैं बच्चा भी काफ़ी खूबसूरत है और इसका हेड वगैरह भी काफ़ी बिग साइज़ में है। अगर किसी भाई को ये बच्चा चाहिए तो मुझे दिए हुए व्हाट्सअप नंबर पर मुझे कॉन्टैक्ट करें और ये बच्चा अपने नाम ले जाए। और मैं वादा करता हूँ आपके कि ये काफ़ी कम प्राइस में आपको उपलब्ध करवा दूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मेरे अगले वीडियो का आपको नोटिफिकेशन ज़रूर मिल सके। जय श्री राम।